चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, कि तुम बिन ये घर सूना सूना है। संदेश आते हैं हमें तड़पाते हैं, जो चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है कि घर कब। ये बिल्कुल अपन कमवा करा लेता 3 बजे की। ये लाए हाँ वो हमारे हाथ से मत देखो, चढ़ाए बादे पता चली। मलबा नहीं बात तो सारी माल बहुत बढ़िया बढ़िया कुछ नहीं बढ़िया बढ़िया ये तेरी बहन तो यार गड़बड़वाई थी।